बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर अफसर खान यूसुफज़ई और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हो। तो ये आज का हमारा जो टॉपिक है वो बच्चों के हवाले से है जिनका सीना बहुत ज़्यादा ख़राब हो, तो उसके लिए हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ जो मैंने पहली वीडियो अपलोड की उसमें एस्ट्रोटाइपिन सिरप है, वो भी आप इसके साथ इस्तेमाल कर सकते हो। और ये एक रितम शरबत हो गया। इसका क्लेरोथ्रोमाइसिन फार्मूला है, 125 मिलीग्राम है और 60 ml है। और ये सामी कंपनी का है, बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इसका। इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये इसका तरीका इस्तेमाल क्या है कि एक चम्मच सुबह, एक शाम को, और अगर बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो तो उसको 3 टाइम भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है और इसका प्राइस जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा है। 125 मिलीग्राम का इसका 400 और तकरीबन 397 रुपये प्राइस है। तो बहुत अच्छा सिरप है। आजकल बच्चों का सीना बहुत ज़्यादा ख़राब होता है, तो उसके लिए आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। थैंक यू। और इस हमारा यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह वीडियो देखने के लिए।